फैक्ट नंबर 1, मुंह के छालों की समस्या से छुटकारा पाने के लिए मीठा पान चबाना बेहद फायदेमंद साबित होता है। फैक्ट नंबर 2, जुकाम की समस्या से तुरंत राहत पाने के लिए हल्दी को भूनकर शहद के साथ मिलाकर चाटने से जुकाम ठीक हो जाता है। फैक्ट नंबर 3, पपीते के ताजे पत्तों का रस निकालकर उसमें शहद मिलाकर पीने से प्लेटलेट्स काउंट बढ़ाने में मदद मिलती है। फैक्ट नंबर 4, रोज पालक का जूस पीने से ब्लड में हीमोग्लोबिन की वृद्धि होने के साथ साथ शरीर में और भी पोषक तत्वों की पूर्ति होती है। फैक्ट नंबर 5, 1 या 2 काली मिर्च को दांतों से चबाकर चूसने मात्र से खांसी आना तुरंत बंद हो जाती है।